दिल्ली में होने वाले G20 समिलन की 9-10 सितंबर को वो तारिख है जब दुनिया के 20 सबसे ताकतवर देशों के राश्रा ध्यक्ष भारत में जुटेंगे आपको बता दीए सभी विदेशी मैमान भारत की अध्यक्षता में हो रहे G20 समित में शरकत करेंगे इसके लिए राश्रानी दिल्ली को सजाय सवारा जा रहा है ये तस्वीरें राश्रानी दिल्ली के यहाँ इन दिनो जी-20 समिट को लेकर तैयारिया दोरों पर चल रही है या यूँ कहें तो राजधानी दिल्ली को G20 समिट के लिए तुलहिन कितना सजाय समाना जा रहा है तस्वीरें दिल्ली के प्रगिती मैदान इलाकिती हैं जहां G20 समिट होना है ऐसे में विदेशी महमानों के स्वागत के लिए आसपास के इलाकों में दिवारों पर अध्वत कलाकितियां बनाई जा रही हैं और सबसे खास बात है कि हर्ट तस्वीर में भारत की संस्कृती और सम्थिता जलक रही है दिल्ली के तमाम जो दिवारे हैं उन्हें खूबसूरत बनाने का काम किया जा रहा है कोशिश की जा रही है कि भारत की जो संस्कृती है भारत की जो कला है उन्हें दिवारों पर भी तस्वीरों के जरिए पेंटिंग के जरिए जो फॉरें डेलिएट्स आ रहे हैं उन्हें दिखाया जा सके और इससे तरह से दिल्री के खुबसूरती को चारचांद लगाया जा सके मैं सड्कों के किनारे गंलों और फूलों से सजावट की जा रही है जिससे दिल्री की सुन्दर्था देखते ही बंती है यहीं से तमाम जो देश है उसके जो हेड आफ स्टेट है वो गुजरेंगे यही वो जगे है यही वो सडक है जहां से तमाम जो हमारे गेस्ट G20 में हिस्सा लेने 9 और 10 सितंबर को भारत आ रहे हैं जाएंगे और देखिए किस तरह से इस रोट को खूब सूर्ती से सजा दिया लोगों में नए भारत की छलक दिख रही है G20 का लोगों तिरंगे के रंग में रंगा नजर आ रहा है ताथी भारत के डिजाइन की इस लोगों में वसुधैफ कुटमबुकम का संदेश भी साफ तौर पर देखा जा सकता है ज़ाधा सारा एरिया क्लीन हो गया है ग्रीन हो गया है और जहाँ जहाँ पर फूट टूटे हुए थे रोड खराब थी उन सब को रिपेर कर दिया गया है रोड पर पेंट्स का काम चलना है आपको बता दें कि 9 और 10 सितंबर को दिल्ली में G20 समिट का आयोजन होने जा रहा है और इस समिट में G20 देशों के राष्टिय अध्यक्ष शिरकत करने के लिए भारत आएंगे साथ ही कई दूसरे देशों से आए विदेशी महमान भी दुनिया धर में भारत की परती साक्षी बनेंगे कुल मिलाकर राजधानी दिल्ली विदेशी महमानों की आगवानी के लिए पूरी तरह से तयार है कि किस तरह से दिल्ली को खूबसुरत दुल्हन की तरह सजाया गया है वीजे शैलेंदर के साथ नीतो जाज जी एंटी दिल्ली